Okay, friends, now let's try to solve some problems which are asked recently based on the knowledge we acquired from last three solutions. You see, there is a question asked in GATE 2010. It says, consider method used by process P1 and P2 for accessing critical section, and initial value of the shared boolean variables S1 and S2 can be assigned randomly. Okay, so two piece of codes hamare paas hain, aur S1 and S2 आर टू बुलियन वेरिएबल्स, और दोनों का जो वैल्यू है वो क्या रैंडमली असाइंड है. आपसे पूछ रहा है कि दिस सॉल्यूशन वेदर इट इंश्योर्स बोथ म्यूचुअल एक्सक्लूजन एंड प्रोग्रेस, या फिर सिर्फ म्यूचुअल एक्सक्लूजन है प्रोग्रेस नहीं है, म्यूचुअल एक्सक्लूजन नहीं है प्रोग्रेस, या फिर दोनों में से कोई भी नहीं है. तो सी, दिस आर वेरी इजी वन मार्क क्वेश्चन, लेट्स ट्राई टू सॉल्व इट आउट. ओके, वैल्यूज रैंडमली असाइंड इनिशियली कुछ भी हो सकती है. लेट मी से इनिशियल दोनों का वैल्यू हम क्या मान लेते हैं, जीरो. ओके, वी विल ट्राई टू रन प्रोसेस P1. इट सेज S1 is equals to S2. Now see, this is not assignment, this is comparison. Two equal twos we have. S1 is 0, S2 is 0. Condition true. जब condition true होते हैं तो हम loop में रहते हैं, loop से बाहर आते हैं, loop से बाहर नहीं आ सकते क्योंकि condition हमारा true है क्या. तो इसका मतलब क्या होगा, Now P1 will keep oscillating into the loop and after some time charge किसको मिलेगा, P1 को, P2 को. And you see, what is P2 doing? S1 is not equal to S2. And you check the condition, 0 is equal to 0, it says 0 is not equal to 0, the condition is false, and because the condition false, the loop mein rehna hai ke bahar aana hai, bahar aana hai, and you see here, the process P2 will enter into critical section. Okay, fine. In meanwhile, P1 kitna bhi try kare, jab tak dono values same hai, tab tak ye condition true rahega, aur P1 critical section mein nahi aa sakta. Now, when P2 come out from critical section, you see, ab ye value kaise assign kar raha hai, so what it is saying, S2 is not of S1. Now what is S1? It is 1. So what S1 2 will becomes? It becomes 1. और बाहर आने के बाद suppose करो ये दोबारा अंदर जाने की try करता है. Can it do that? तो again जब ये check करेगा S1 is not equal to S2. You see 0 is not equal to 1. The condition holds good. और P2 दोबारा नहीं जा सकता. Okay, let's try P1. Now S1 is equal to S2, but S1 is 0 and S2 is 1. The condition is false, and because the condition is false, ab andar kaun jayega? Now you see, very good. P1 now will enter into critical section. But you see, bahar. Acha, ek bar abhi dekhte hain. Dubara P2 ka try kare, andar jaane ke liye ja sakta hai ki nahi? So again, agar P2 try karta, you see. S1 is not equal to S2. Here the condition is 0, here the condition is 1. 0 is not equal to 1, condition true. So P2 abhi bhi loop mein rahega, aur P1 kahan pe hai? Critical section mein. You see, jab P1 bahar aata hai, to kya karta hai? S1 is equal to S2. You see, S2 का वैल्यू किधर असाइन करेगा, S1 में, और दोनों वैल्यू क्या होगा, 1. क्या अभी P1 दोबारा क्रिटिकल सेक्शन में जा सकता है, इसी तो S1 इज इक्वल टू S2, कंडीशन दोबारा क्या हो गया, ट्रू. तो नाउ यू इफ यू ऑब्जर्व द बिहेवियर, यहाँ पे हो क्या रहा है, जब दोनों का वैल्यू सेम होगा तो ये कंडीशन क्या होगा, ट्रू. तो P1 अंदर जा नहीं सकता, तो अंदर एक्चुअली कौन जाएगा, P2. एंड यू सी, जब दोनों का वैल्यू डिफरेंट होगा तो कंडीशन क्या ट्रू होगा, P2. और जब P2 ट्रू होगा तो कौन अंदर नहीं जा सकता, P1. तो एक चीज तो पक्का है कि इन दिस सॉल्यूशन वी हैव व्हाट, म्यूचुअल एक्सक्लूजन. एक ही टाइम पे दोनों प्रोसेस कभी क्रिटिकल सेक्शन में नहीं जा पाएंगे. एंड दीज टू आर सेइंग कि म्यूचुअल एक्सक्लूजन डज नॉट होल्ड्स गुड. तो एज इन गेट वी से ऑलवेज सिलेक्शन बाय एलिमिनेशन. तो सी और डी ऑप्शंस आपके गलत है. नाउ लेट्स चेक अबाउट प्रोग्रेस. यू सी व्हाट प्रोग्रेस सेज इज, अगेन हम कई बार लॉजिक को समझ चुके हैं क्या, कि जो प्रोसेस क्रिटिकल सेक्शन में जाना चाहता है बस अगर वही अटेम्प्ट करेगा देन वी से प्रोग्रेस. अगेन यू सी इन दिस क्वेश्चन, लाइक अगेन अवर फर्स्ट एल्गोरिदम, देर इज नो मैकेनिज्म ऑफ नोइंग वेदर P1 और P2 इज एक्चुअली इंटरेस्टेड और नॉट. यू सी, हमें कैसे पता लग रहा है, हम सिर्फ वेरिएबल की वैल्यूज क्या कर रहे हैं, चेंज. एंड इफ यू सी, थोड़ा सा ध्यान रखें, समझेंगे तो हम क्या कर रहे हैं, जब P1 बाहर आता है तो वैल्यू क्या करता है, सेम. जैसी वैल्यू सेम करता है, नंबर किसको मिलता है, P2 को. जब P2 बाहर आता है वैल्यू क्या करता है, डिफरेंट. जब डिफरेंट करता है चांस किसको मिलता है, P1 को. इसका मतलब अगेन दे आर स्ट्रिक्टली अल्टरनेटिंग इन फैशन. तो P1 विल गिव अ चांस टू P2, P2 विल गिव अ चांस टू P1, इररेस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट वेदर आइदर P1 और P2 इज इंटरेस्टेड और नॉट. सो इट्स अ क्लियर कट केस ऑफ स्ट्रिक्ट अल्टरनेशन. यू सी, तो यहां पर फाइनली हम बोल सकते हैं प्रोग्रेस है कि नहीं, नहीं यहां पे प्रोग्रेस नहीं है. तो इट मींस ऑप्शन ए इज ऑल्सो रॉन्ग एंड ऑप्शन बी इज करेक्ट. You see, these are the simple questions which are usually asked in 1 marks. There will be two segments of code, और आपसे पूछेगा बताओ दोनों में से कौन सा logic है. Now let's try one more question.
let's try one more problem. It was asked in GATE 2015, and you see there are two pieces of codes x and y, or again same question tha, and there are two boolean variables. We have variable p and one you have is var q, and we have two process x and y, and options say it do not ensures mutual exclusion or deadlock bhi nahi hai, ya fir mutual exclusion hai, deadlock independence and so on and so forth. Now let's check it out again, kaise solve karte hain. So first I'll check for mutual exclusion. So you see starting value again hum maan lete hain, दोनों का हमारे पास क्या है, फॉल्स है. ना सपोज एक्स स्टार्ट टू एग्जीक्यूट अगेन, जैसा हम पहले समझे थे, यू नो इट मोर और लेस एनालॉगस टू एल्गोरिथम नंबर टू वेयर वी ओनली ट्राई टू यूज फ्लैग एरे. यू सी वेरिएबल पी का वैल्यू हम क्या सेट करते हैं, वन. तो एक्स बता रहा है ये जाने के लिए इंटरेस्टेड है कैसे, तो इसने फॉल्स को क्या सेट कर दिया, वन अगेन. मैं जाना चाहता हूँ बट जाने से पहले चेक करूंगा क्या प्रोसेस वाई इंटरेस्टेड है कि नहीं. तो अगेन यू सी वेरिएबल क्यू इज इक्वल टू ट्रू. नो सर, वेरिएबल क्यू का वैल्यू फिलहाल क्या है, फॉल्स. कंडीशन फॉल्स, कंडीशन फॉल्स. तो लूप में रहना है कि लूप से बाहर आना है, लूप से बाहर आना है. तो प्रोसेस एक्स कहाँ पे चला गया, क्रिटिकल सेक्शन के अंदर. यू सी इसी टाइम पे कॉन्टेक्स्ट स्विच करके देखता हूँ कि क्या प्रोसेस पी वाई, प्रोसेस वाई आ सकता है कि नहीं. तो अगेन यू सी वेर क्यू इज इक्वल्स टू ट्रू. तो जब भी कोई प्रोसेस आता है पहले वो बताता है कि हाँ मैं क्रिटिकल सेक्शन मानने के लिए इंटरेस्टेड हूँ. नाउ यू सी वेरिएबल पी इज इक्वल्स टू ट्रू. कंडीशन ट्रू और फॉल्स, यू सी कंडीशन ट्रू क्योंकि वेरिएबल पी का वैल्यू, सॉरी दैट इज कंपैरिजन. तो यू सी कंडीशन ट्रू, वेरिएबल पी का वैल्यू क्या है, ट्रू है. तो जब तक कंडीशन ट्रू है प्रोसेस वाई क्रिटिकल सेक्शन में नहीं आ सकता और यही वेट करता रहेगा. अगेन यू सी आफ्टर सम टाइम इफ प्रोसेस पी, इफ प्रोसेस एक्स कम आउट फ्रॉम क्रिटिकल सेक्शन, तो सबसे पहले क्या करता है, अपने वेरिएबल को दोबारा सेट करता है, बोलता है नाम सेटिस्फाइड और ये वैल्यू दोबारा इसने क्या कर दिया, फॉल्स. जैसे ये फॉल्स होगा और चार्ज अगर दोबारा मिलता है वाई को, यू सी पी वाई इज इक्वल टू ट्रू. बट नो सर, पी वाई इज इक्वल टू व्हाट, फॉल्स. कंडीशन फॉल्स. और जैसे ही कंडीशन फॉल्स हुआ ना, द प्रोसेस वाई एंटर्स इनटू क्रिटिकल सेक्शन. तो यू सी very clearly in this case also, as we already understood, it's a very easy question, already understood in algorithm number 2. Yes, it ensures what, mutual exclusion. So logically option A and option C are incorrect. Okay, fine. Again you see clear cut progress bhi nahi pucha, seedha deadlock ki baat kar raha. We already know there is one instance in which the system can go into deadlock. How? So again you see initially, suppose again if both the cases are false, तो यू सी हमने एग्जीक्यूट करना स्टार्ट किया, पी वेरिएबल पी का वैल्यू स्टार्टिंग में क्या किया, टू. तो प्रोसेस वाई, सॉरी प्रोसेस एक्स जाना चाहता है क्रिटिकल सेक्शन के अंदर, वेरी गुड. बट इससे पहले कि क्रिटिकल सेक्शन में जाएगा, इसको हम यहीं पे क्या कराते हैं, कॉन्टेक्स्ट स्विच. और चार्ज किसको मिला, प्रोसेस वाई को. और जैसे ही प्रोसेस वाई को चार्ज मिला, सी वेरिएबल क्यू का वैल्यू दोबारा इसने भी क्या सेट कर दिया, ट्रू. और अभी दोनों वैल्यू ट्रू है, तो नाउ यू कैन चेक बाकी कौन सा प्रोसेस क्रिटिकल सेक्शन में जाएगा. नाउ इट्स अ क्लियर कट केस ऑफ व्हाट, डेडलॉक. यू सी अगर ये ट्राई करेगा तो भी वेरिएबल क्यू का वैल्यू क्या है, ट्रू. और ये ट्राई करेगा तो भी वेरिएबल पी का वैल्यू क्या है, ट्रू. एंड द सिस्टम गोज इन टू व्हाट, डेडलॉक. तो यू सी डेडलॉक में नहीं जा रहा, दिस इज ऑप्शन इज ऑल्सो रॉन्ग. तो अकॉर्डिंग टू दिस लॉजिक यस, म्यूचुअल एक्सक्लूजन तो है, बट यस देर इज अ ऑप्शन अकॉर्डिंगली, गेट में डिफर, बट लॉजिकल इक्वलेंस यही था कि म्यूचुअल एक्सक्लूजन हो सकता है कि नहीं. म्यूचुअल एक्सक्लूजन तो यहाँ पे है, बट अगेन बिकॉज ऑफ एनालॉगस नेचर ऑफ एल्गोरिथम 2, यस द सिस्टम कैन अगेन गेन टू व्हाट, डेडलॉक. ओके, लेट्स ट्राई वन मोर क्वेश्चन. इट्स अ वेरी सिंपल क्वेश्चन, बट इट वाज अ 2 मार्क क्वेश्चन आस्क्ड इन 2001. यू सी there's a code given here for a process PI, and it was a different style of code, or yahan pe it was a fill in the blank for Y. It was asked to fill the right option. You see, it's a very easy question because it is purely analogous to what Peterson algorithm. You see, तो हम इसका हमको पहले ही कर चुके हैं, एक बार समझते हैं. बोल रहा है फॉर अ प्रोसेस पी आई फ्लैग ऑफ आई इज इक्वल्स टू ट्रू, यानी कि प्रोसेस पी आई अपने फ्लैग को क्या करता है, ट्रू. और अगेन टर्न इज इक्वल टू व्हाट, जे. और ये काम हम पहले कर चुके हैं. सी यूजिंग पीटरसन एल्गोरिथम, जब भी कोई प्रोसेस क्रिटिकल सेक्शन में जाने के लिए अटेम्प्ट करता है, तो सबसे पहले प्रोसेस अपने फ्लैग को क्या करता है, ट्रू. लेकिन टर्न किसको देता है, जे को. अब कंडीशन क्या चेक करना है, तो यू टेल मी, इवन बिना ऑप्शन देखे भी हम बता सकते हैं हमने क्रिटिकल सेक्शन में कब नहीं जाना है, जब दोनों चीज़ हो, टर्न भी किसका हो, हमारे पार्टनर का या हमारे ब्रदर का, और अगेन जो फ्लैग वैल्यू है उसकी वो भी क्या हो, सेट. तो मुझे क्या करना चाहिए, अगेन यू सी, तो टर्न
इज इक्वल्स टू अगर मैं आई हूँ तो मेरा ब्रदर क्या है जे, और दूसरा एंड कंडीशन हम लगाते हैं और दूसरा क्या चेक करते हैं, अगेन फ्लैग ऑफ जे में भी क्या वैल्यू होना चाहिए, ट्रू। अगर ये दोनों वैल्यू एक साथ एग्जिस्ट करती हैं तो ही मैं क्रिटिकल सेक्शन में नहीं जाता, बाकी हर केस में हमारे पास पूरा लेजिटिमेट राइट है क्रिटिकल सेक्शन में जाने का। हम लगा लेते हैं वेट, तो इससे टर्न होना चाहिए क्या जे, यहाँ पे किसकी बात कर रहा है आई की, नाउ दीज टू ऑप्शन आर रॉन्ग, और फ्लैग का वैल्यू क्या होना चाहिए, सॉरी फ्लैग ऑफ जे क्या होना चाहिए, ट्रू, एंड टर्न का वैल्यू क्या होना चाहिए जे, तो इसी ऑप्शन बी इज करेक्ट। इट्स अ वेरी सिंपल केस। नाउ लेट मी कंक्लूड दिस पार्ट। नाउ यू अंडरस्टैंड ऑल द क्वेश्चंस व्हिच आर आस्क्ड इन प्रोसेस सिंक्रोनाइजेशन ऑन दिस पैटर्न, द प्रीवियस थ्री एल्गोरिथम व्हिच आई हैव डिस्कस, फर्स्ट यूजिंग ओनली टर्न, देन यूजिंग फ्लैग एंड थर्ड वन यूजिंग पीटरसन एल्गोरिथम यूजिंग बोथ टर्न एंड फ्लैग टुगेदर, विल बी बेस्ड ऑन दीज थ्री एल्गोरिथम्स। यू टेक एनी प्रीवियस ईयर गेट क्वेश्चन, दे आर एक्सट्रीमली ईजी, दो इट विल बी अ वन मार्क क्वेश्चन बट एक्सट्रीमली ईजी, बिकॉज अगर आपको तीनों केस समझ आया ना तो हर क्वेश्चन किसी ना किसी रेस्पेक्ट में उन्हीं तीनों से कोई ना कोई कोइंसाइड करेगा, बात समझ आती है। तो दैट इज द फर्स्ट पार्ट ऑफ प्रोसेस सिंक्रोनाइजेशन, जिसमें मैंने अभी आपसे सिर्फ बात की प्रोसेस सिंक्रोनाइजेशन क्या प्रॉब्लम है, और अभी हम सिर्फ बात कर रहे थे किसके, टू प्रोसेस सॉल्यूशंस का। नाउ इट कुड बी योर होमवर्क असाइनमेंट, यू ट्राई टू थिंक इफ पीटरसन एल्गोरिथम वर्क्स फाइन फॉर टू प्रोसेसेस, कैन यू एक्सटेंड द लॉजिक टू थ्री फोर और एन प्रोसेसेस। यू ट्राई टू थिंक एंड राइट इट आउट, बट यू विल फाइंड इट इज़ वेरी डिफिकल्ट टू डू इट फॉर एन नंबर ऑफ प्रोसेसेस। नाउ इन द नेक्स्ट लेक्चर आई विल स्टार्ट विद सीमाफोर्स एंड आई विल टेल यू व्हाट इज द ब्यूटी ऑफ सीमाफोर्स, इज दे कैन डू ऑल द लॉजिक्स इवन फॉर एन प्रोसेस सॉल्यूशन इन अ वेरी इजी फैशन। एंड द ब्यूटिफुल थिंग अबाउट सीमाफोर इज दैट ऑल्दो दे वर इंट्रोड्यूस ओनली यू नो टू गिव अ सॉल्यूशन टू क्रिटिकल सेक्शन problem, but apart from solving critical section problem, semaphores can also be used for resource management. I'll quote you some examples in the later lectures. And semaphore also be used in deciding order of execution among the processes. You see, according to operating system, sabhi process ka jo order of execution hai, wo kya independent hai. So it may be random sometime, but according to us, kabhi kabhi humko requirement hoti ki process ek specific order mein execute kare. To wo ordering karne ka kaam bhi kaun kar sakta hai? सीमा फोर्स। ओके, थैंक यू। ओके गाइज, वन मोर रिक्वेस्ट, दैट वॉज अ सीरीज ऑफ थ्री और फोर लेक्चर्स, दैट वॉज द फर्स्ट टाइम नॉलेज गेट हैज अपलोडेड सम वीडियो लेक्चर्स। नाउ वी वॉन्ट योर सपोर्ट, सो डू सब्सक्राइब अवर चैनल नॉलेज गेट ऑन यूट्यूब इफ यू लाइक अवर वीडियोज, एंड ऑल्सो लाइक अवर पेज फेसबुक कम्युनिटी वी रन ऑन फेसबुक अगेन विद द नेम नॉलेज गेट। एंड वन मोर थिंग, प्लीज गिव अस टू कमेंट्स ऑन द फेसबुक पेज और ऑन अवर यूट्यूब चैनल, दैट गिव अ पॉजिटिव फीडबैक back what improvements you think we can do here, either in technical stuff or logically, and you also tell us what topics of any subject inside throughout the computer science you feel difficult and you want that, you know, we can upload the lectures of those topics. Okay, thank you.